मध्य प्रदेश के उज्जैन में महाकालेश्वर मंदिर पहुंच मार्ग को चौड़ा और सुगम बनाने के लिए प्रशासन ने सख्त कार्रवाई तेज कर दी है। इसी क्रम में बेगम बाग क्षेत्र में अवैध निर्माणों पर बुलडोजर चलाया गया। न्यू अप्सरा ज्वेलर्स 63 सालों से आपकी सेवा में समर्पित। हमारे यहाँ आपको मिलेगी हीरे सोने चांदी के आभूषणों की आकर्षक श्रृंखला। तो पता याद रखें, न्यू अप्सरा ज्वेलर्स, परकोटा तिराहा, सागर, मध्य प्रदेश। दरअसल उज्जैन विकास प्राधिकरण और नगर निगम की टीम ने भारी पुलिस बल के साथ बेगम बाग इलाके में कार्रवाई करते हुए 2 बड़ी इमारतों को ध्वस्त किया। ये इमारतें मूल रूप से आवासीय थीं, लेकिन इन्हें अवैध रूप से होटल के रूप में उपयोग किया जा रहा था। प्रशासन के मुताबिक इस तरह के अवैध कमर्शियल उपयोग से न सिर्फ नियमों का उल्लंघन हो रहा था, बल्कि महाकाल पथ के नियोजित विकास में भी बाधा आ रही थी। कोर्ट का स्टे खत्म होने के बाद यह कार्रवाई की गई। प्राधिकरण ने साफ किया है कि मंदिर क्षेत्र के आसपास किसी भी प्रकार का अवैध निर्माण बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और आगे भी ऐसी कार्रवाई जारी रहेगी। कार्रवाई की जा रही है। हमारे यहाँ पे विकास प्राधिकरण द्वारा जो है 5 यहाँ पे जो मकान थे उनकी लीज निरस्त हो गई थी। उसके पश्चात उनको जो है यहाँ पे हटाने की कार्रवाई की जा रही है। आने वाले समय पे यहाँ पे चूँकि रोड का ब्रिज का काम भी शुरू होना है MPRDC का, इसलिए आज हम जो है इस कार्रवाई को पूर्ण कर रहे हैं। ये 5 मकान किन होते हैं? होटल भी सरकार ने रोक दी क्या? हाँ, उसके बाद वो नियमानुसार लीज निरस्त हुई इनकी और जो भी कार्रवाई हो रही है वो नियमानुसार। सर, आपका पूरा नाम बता दीजिए। मेरा नाम जीवन मोदी, मैं संपदा अधिकारी। ब्यूरो रिपोर्ट, सागर एक्सप्रेस न्यूज उज्जैन।